वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, ये एक हमारे पास मशीन है ये एक गैस वाली मशीन है, जिसको कंप्रेसर कहते हैं, गैस कंप्रेसर। दरअसल बात ये है कि अगर आप इसको देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है SMD सोल्डरिंग स्टेशन। इसका मतलब ये है कि ये हार्ड गन का बॉडी है, लेकिन इसके अंदर जो है ना मोटर लगा के ना इसको कंप्रेसर बना के सेल किया हुआ है। बहरहाल अब हम क्या करते हैं कि इसको चालू करते हैं और इसके फ़ॉल्ट के बारे में देखते हैं कि इसका फ़ॉल्ट किस तरह का है। तो मैं भी इसको चालू करता हूँ। तो मैंने इसको पावर दे दी है। अब मैं इसको ऑन करता हूँ यहाँ से। ये देखें, ये इसमें काफ़ी शोर है। मेरी आवाज़ भी आपको सही तरह से समझ नहीं आ रही होगी, काफ़ी इसमें शोर है। प्रेशर तो सही है लेकिन इसमें शोर काफ़ी ज़्यादा है। ये देखें, इसमें शोर काफ़ी ज़्यादा है। ठीक हो गया। तो असल में ये मेरे पास आई है शोर की वजह से, इस पर शोर काफ़ी ज़्यादा था, तो ये रिपेयर होने के लिए आई है। तो आज हम इसको रिपेयर करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर क्या फ़ॉल्ट है। ठीक हो गया जी। तो मैं क्या करता हूँ कि पहले इसके नट जो है ना ये खोल लेता हूँ, और नट खोलने के बाद मैं इसको चेक करता हूँ कि क्या मसला है इसके अंदर। ठीक है जी। तो मैं इसके जल्दी जल्दी नट खोल लेता हूँ। अच्छा दोस्तों, ये देखें, मैंने इसके नट वगैरह सारे खोल लिए हैं जी। और ये इसकी बॉडी को साइड में करते हैं। तो ये देखें, ये इसके साथ कंप्रेसर लगा हुआ है जी। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको बाहर निकालेंगे, इसके नट वगैरह खोल के इसको बाहर निकालना है हमें। ठीक हो गया। ये ग्लू वगैरह लगा के इसको फिट किया हुआ है कंप्रेसर को अच्छी तरह से। तो बहरहाल अब हम क्या करेंगे कि कंप्रेसर को बाहर निकालेंगे। तो मैं इसको यहाँ से निकाल लेता हूँ पंप वगैरह इसके। तो यहाँ से मैं इसके पंप निकाल लेता हूँ। ठीक है जी, पंप मैंने इसके निकाल दिए। अच्छा, इस पर अब जो है ना इस पर रबड़ लगे हुए हैं, और रबड़ को हम इसको प्रेस करेंगे। यहाँ से प्रेस करने के बाद इसको बाहर निकालेंगे। ठीक है जी। तो मैं जो मोबाइल है इसको मैं स्टैंड पे लगाता हूँ, कैमरे को स्टैंड पे लगाता हूँ। उसके बाद जो है ना हम देखते हैं कि इसको किस तरह से निकाला जाता है, और फिर इसको रिपेयर किस तरह से किया जाता है, सारा आपके साथ शेयर करते हैं। अच्छा दोस्तों, ये देखें, अभी क्या करते हैं कि इसके जो रबड़ लगे हुए हैं इनको निकालते हैं बाहर। ठीक है जी, इनके रबड़ को बाहर निकाल लेते हैं। अच्छा, इसको निकालने के लिए हमें क्या करना होगा कि इसको जो है ना यहाँ से प्रेस करना होगा। ठीक है जी। जैसे इसको हम यहाँ से प्रेस करेंगे तो ये रबड़ जो है ना बाहर निकल के आ जाएंगे। तो मैं अभी इसको प्रेस कर रहा हूँ और परली तरफ से जो है ना खींच रहा हूँ इसको, तो ये रबड़ जो है ना बाहर निकल के आ जाएगा। तो इस तरह से आप प्रेस करते जाएं और थोड़ा सा उसको खींचें तो ये बाहर निकल जाएगा। ठीक है जी, ये एक निकल गया। अच्छा, दोबारा अब जो ये लगा हुआ रबड़, इसको भी इस तरह से हम प्रेस करेंगे और यहाँ से हम इसको आगे खींचेंगे और इसको यहाँ से हम प्रेस करेंगे। ठीक है जी। तो ये देखिए, तो ये देखें, ये देख लें। ठीक हो गया जी। अब ये दो भी मैं निकाल लेता हूँ ऐसे ही, जैसे मैंने आपको बताया वैसे ही इसको हम निकालते हैं अभी। तो ये देख लें, मैंने इसको निकाल दिया जी। ये मोटर मैंने इसकी निकाल दी है। ठीक हो गया। तो अब हम क्या करते हैं कि इसके नट वगैरह खोलेंगे। ये देखें, यहाँ से इसके नट खोलते हैं। ठीक हो गया। तो मैं क्या करता हूँ कि अब यहाँ से इसके नट वगैरह खोल लेता हूँ। अच्छा दोस्तों, इसके नट वगैरह मैंने खोल दिए जी। अब इसको हम बाहर निकालेंगे। अच्छा, ये देखिए, इस तरह से ये ना बाहर निकल नहीं पा रहा। इसकी रीज़न ये है कि यहाँ से देखो ना ये रबड़ लगा हुआ है इसके साथ सामने, तो इसलिए ये मसला कर रहा है ऐसे। ठीक है जी। तो इसको हम इस तरह से करेंगे और थोड़ा सा इसको ऊपर खींच के
इसको पल्ली तरफ धकेंगे तो ये निकल के आ जाएगा बाहर, ये देख लें। ठीक है जी, थोड़ा सा ऊपर उठाना है और आगे धकेल देना है तो ये बाहर निकल के आ जाएगा। ठीक हो गया। अच्छा ये कंप्रेसर पड़ा हुआ है। अच्छा ये जो कंप्रेसर है मुझे जो लगता है ये कंप्रेसर वो है जो हमारे यहाँ पर लिखा हुआ है SMD सोल्डरिंग स्टेशन, ये उसका ही कंप्रेसर है और इस पर लगाया हुआ है। तो बहरहाल अब हम इसको देखते हैं और इसको चालू करते हैं। और वैसे तो इसको मुझे पता है कि इसको खोलना पड़ेगा, लेकिन फिर भी आपको दिखा देता हूँ कि आखिरकार शोर इसका किस वजह से आ रहा था, वो आपको दिखा देता हूँ। ये देख लें, ये देखें, ये देख लें, ये आप इसको चेक करें इसको। ठीक है जी, ये वाली तो अपनी जगह पर है, लेकिन इसको आप चेक करें। ये देखें, ये अच्छा ये देखें ये ज़्यादा हिल रही है और ये देखें अपनी जगह पर मजबूत है। ये देखें, ठीक हो गया। अच्छा ये कंप्लीट लूज़ है और ये यहाँ से लूज़ है थोड़ी सी। ये आप देखें, दोबारा मैं इसको चालू करता हूँ, ये देखें, ठीक हो गया। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको मैं खोल लेता हूँ, इसके नट वगैरह खोलता हूँ, इसको देखता हूँ। अच्छा ये देखें मैंने इसको बाहर निकाल दिया है जी। अब मसला ये है कि यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर इसको कवर करता है। ये देखें यहाँ पर ये लगा हुआ था इस तरह से, ये इसको यहाँ पर काबू करता है। ठीक हो गया जी। ये जो प्लास्टिक है, ये देखें, ये जो प्लास्टिक है ये यहाँ पर इसको काबू करता है, लेकिन ये टूट गया था और टूटने की वजह से ये इसको काबू नहीं कर पा रहा था। तो अब हम करेंगे तो करेंगे क्या, इसका कोई हल तो निकालना है। तो मैं अब क्या करूँगा कि इसको यहाँ पर मैं एल्फी लगा लूँगा। इसको यहाँ पर लगा के ना मैं इसको यहाँ पर एल्फी लगा लेता हूँ। वैसे ये लगा हुआ है, ये तो ओके है, लेकिन फिर भी मैं क्या करूँगा कि दोनों साइडों पे एल्फी लगा लूँगा। यहाँ पर इसको पक्का कर दूँगा इसको यहाँ पर। ठीक हो गया। एक तो ये करेंगे, दूसरा ये है कि इसके जो मैग्नेट है इसको भी थोड़ा सा घिसेंगे, क्योंकि ये देखें ये यहाँ पर लग के ना ये मैग्नेट का सारा सत्यानाश हो गया है, मैग्नेट सारा टूट गया ये वाला। ठीक हो गया। तो ये देख लें, आपको बाजारी नज़र आ रहा है, देखिए मैग्नेट टूट गया सारा। ये देख लें आपको बखूबी नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर ये बिल्कुल ओके है मैग्नेट, लेकिन ये मैग्नेट टूट गया हुआ है। अच्छा मुझे अभी ये नहीं पता कि ये मिलते हैं कि नहीं मिलते मार्केट से, तो अगर आपके यहाँ ये मिलते हो तो मुझे ज़रूर बताना। लेकिन मैं अब क्या करता हूँ कि इसको अच्छी तरह से साफ़ करूँगा। साफ़ करने के बाद मैं यहाँ पर जो है ना, इसको यहाँ पर मैं एल्फी लगा लेता हूँ दोनों को। एल्फी लगाने के बाद मुझे उम्मीद है कि ये दोबारा जो है ना मसला नहीं करेगा। अच्छा दोस्तों, अब मैंने इसको अच्छी तरह से फिट कर लिया है जी। और इस पर थोड़ा सा गैप दे के, ये देखें यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गैप दिया है दोनों के बीच में। गैप देने के बाद मैंने यहाँ पर एल्फी पक्की कर दी है, क्योंकि यहाँ पर एल्फी थोड़ी सी नाजुक थी तो ये दोबारा टूट गई थी, तो इसलिए मैंने थोड़ी सी मट्टी वगैरह लगा के एल्फी इसको टाइट कर दिया है एल्फी के साथ। ठीक है जी। अब ये चेक कर लेते हैं। अब इसको मैं पावर पे लगाता हूँ। तो मैंने इसको पावर पे लगा लिया, अब चेक करते हैं। तो ये देख लें, थोड़ा सा वॉइस बढ़ाते। ठीक है जी। ये अब शोर जो है ना कम हो गया है।
तो अब हम इसको फ़िट करेंगे और फ़िट करने के बाद चेक करते हैं। असल में ये पहले इस पर रगड़ रहा था, अभी इस पर रगड़ नहीं खा रहा। ठीक है जी, ये पहले रगड़ खा रहा था इसलिए ये मसला कर रहा था। तो बहरहाल अभी ये रगड़ वगैरह नहीं खा रहा। तो मैं क्या करता हूँ कि अब इसको फ़िट करता हूँ और फ़िट करने के बाद दोबारा इसको चेक करते हैं। ठीक है जी, तो अब इसको लगाएंगे हम वापस, जिस तरह से ये पहले लगा हुआ था वैसे ही इसको दोबारा वापस लगाते हैं। ठीक है जी, तो इसको यहाँ से लगाया जी और कोशिश करते हैं कि ये चला जाए। ये देखें, ये मदद से चला गया। अच्छा, ये मैंने उल्टा लगाया, इसको सीधा करके लगाना है। अच्छा, मैं इसको भी यहाँ पर लगाता हूँ, ये देखें। तो कोशिश करेंगे ये लग जाए दोबारा, जैसे निकाला था हमने वैसे ही लग जाए। तो ये देखें, ये वैसे ही लग गया जी, ठीक हो गया। अब हम इसके पीछे जो नट निकाले थे हमने, वो नट इस पर लगाते हैं वापस। अच्छा दोस्तों, हमने इसको फ़िट कर लिया है जी और फ़िट करने के बाद हम इसको चलाते हैं। तो ये देख लें, अभी आवाज़ कम है, पहले इसमें काफ़ी शोर था लेकिन अब जो है इस पर शोर बहुत कम है। ठीक हो गया। तो इसके ऊपर जो बॉडी है वो भी लगा लेते हैं अभी और उसके बाद देखते हैं। और मैं आपको इसका शोर भी सुनाता हूँ, जो पहले इसमें शोर था और उसके बाद में जो शोर था वो भी आपको सुनाऊँगा। और इसकी अभी जो एयर है वो काफ़ी अच्छी है, अभी ये एयर फ्लो जो है ना ये काफ़ी अच्छा है इसका। तो मैं अब क्या करता हूँ कि इसको फ़िट करता हूँ और फ़िट करने के बाद दोनों का आवाज़ आपको सुनाता हूँ, जो पहले था और जो अभी हमने इसको रिपेयर किया है उसके बाद का। ठीक है जी, ये देखें, ये इसमें काफ़ी शोर है। मेरी आवाज़ भी आपको सही तरह से समझ नहीं आ रही होगी, काफ़ी इसमें शोर है। प्रेशर तो सही है लेकिन इसमें शोर काफ़ी ज़्यादा है। ये देखें, इसमें शोर काफ़ी ज़्यादा है। दोस्तों ये देखें, मैंने इसको फ़िट कर लिया जी। तो मैं अब इसको पावर पे लगाता हूँ। तो मैंने इसको पावर पे लगा लिया है। अब हम इसको चेक करते हैं। तो ये देखें, ये कम खोला हुआ है मैंने, देखें शोर इसका बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा ऐसा बढ़ाता हूँ इसको, ये देखें, इसमें पहले काफ़ी ज़्यादा शोर था, हमारी आवाज़ भी आपको नहीं सुनाई दे रही थी। लेकिन अब अगर देखें तो इतना शोर नहीं है इसके अंदर। ये जो है ये एयर का शो है, इसमें एयर काफ़ी अच्छी निकल रही है। बाकी ओवरऑल ये बहुत ही अच्छा चल रहा है। इस पर शोर इतना नहीं है, ज़्यादा कम शोर है इसके अंदर अभी, पहले इसमें काफ़ी ज़्यादा शोर था। तो ये बहरहाल मेरी वीडियो आपको कैसे लगी, उम्मीद करता हूँ कि यह मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो अब तक के लिए इतना ही, इंशाअल्लाह अगली वीडियो के लिए जल्द हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।